तो दोस्तों, क्या आपको पता है इंडिया के सबसे ओल्डेस्ट रेलवे स्टेशन कौन सी है? महाराष्ट्र के मुंबई में मौजूद छत्रपति शिवाजी महाराज टर्मिनस है भारत के ओल्डेस्ट रेलवे स्टेशन। इस रेलवे स्टेशन का कंस्ट्रक्शन शुरू हुई थी 1878 में और ख़त्म हुई थी 1887 में। इसके वजह से इस रेलवे स्टेशन को इंडिया का ओल्डेस्ट रेलवे स्टेशन बोला जाता है और अभी इंडिया का वन ऑफ द मोस्ट बिजीएस्ट रेलवे स्टेशन भी है।